मोटरसाइकिल रहन दो नहीं जाना। देख लो मित्रों रेत किन्नी आ ट्राली 11 फुटी है ना 11 फुटी ट्राली। ट्रैक्टर देख लो केड़ा वा जग्गू रुक जा रहने दे नहीं चढ़ना है गल्ला ब्रेक ला ब्रेक बंद हो गई बैटरी भी नहीं रख पाते चाहिए बैटरी ला दे इतने धक्का ला के चालू थोड़ी ना बैटरी जगाड़ वेख लो जगाड़ भैन दी बैटरी रख के चालू किया चुक ले जा परा सुट दे नहर विच आए ना सुट्टी ओए रुक जा चढ़ जा जहाँ दे आ गया मुड़ के चलो निकल गया ट्रैक्टर। तो भाई साहब अब आपको कैसा फील हो रहा है? बहुत अच्छा। नहीं पहले पंगे ना लिया करो जान कड्डी जान दे ना हवा ना कुछ है आओ तेन आ जा ले जाओ इन घरे हुण ले जाओ सारा कबाड़ करना इकट्ठा करके चंगा ला दे।